2 hours later. तो स्वागत है आपका एक और वीडियो में, जिसमें आज हम करेंगे बाइसेप एट होम। बाइसेप एट होम होल्ड करने में हम लोग को बहुत दिक्कत होती है वेट्स। अगर आपके पास वेट्स हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपके पास वेट्स नहीं है तो उसका भी मेरे पास है। इस प्लान में आपको रेप्स पे और सेट्स पे ध्यान नहीं देना, जितनी मैं आपको टाइमिंग बताऊंगा उसी मुताबिक आपको उतनी देर तक परफॉर्म करना है। वैसे तो मैं आपको वीडियो में बता दूंगा। हमारा इसमें एक्सरसाइज रहेगी 40 सेकंड्स की और रेस्ट रहेगा हमारा 20 सेकंड्स का, तो उसी के मुताबिक आपको देखते देखते करना है।